हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जा रही हूँ रामगढ़ से पटना। आप सोच रहे होंगे अचानक क्या हुआ जब पटना जा रहे हैं। मैं इसलिए जा रही हूँ कि मेरी मम्मी को अचानक अपने भाइयों की याद आ गई। रक्षाबंधन जब से शादी की थी तब से एक बार भी राखी नहीं बांधी थी। मम्मी बच्ची तरह रोने लगी थी, इसलिए हमें जाना पड़ जबरदस्ती और क्या बोले बहुत अर्जेंट हो गया था। उसके बाद फिर मैं पटना आई, उसके बाद फिर मैंने हाजीपुर जंक्शन उतरी। वहाँ से फिर मैं ट्रेन पकड़ के सीधा वैशाली आ गई। मेरा नानी घर वैशाली में है। आप अगर नहीं जानते तो मैं बता देती हूँ, ये बहुत अच्छा और फेमस जगह है। आप घूमने के लिए जरूर आ सकते हैं। अब मैं जब घूमने जाऊँ तो आपको जरूर दिखाऊंगी। उसके बाद मैं घर आके फटाफट रेडी होके टाइम पार होता तो राखी बांधी अपने छोटे छोटे भाइयों को। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं ना, क्यूटी क्यूट। सबको लाइन से बैठा दी मैंने, अच्छे से राखी बांधा सबको एकदम प्यार से। तीनों को बांधा मैंने क्योंकि तीनों बहुत छोटे हैं ना, इसलिए किसी को पहले बांधती थी तो लड़ाई कर लेते। उसके बाद फिर मैंने मिठाई खिलाया सबको ठूस ठूस के। और उसके बाद फिर मैं देखो ये दिखा रहा था मुझे, ये देखो दीदी इसमें लाइट बढ़ता है, मेरे को मुंह दिखा रहा था। मतलब बहुत प्यारा लग रहा था, बहुत क्यूटी क्यूटी बच्चा है यहाँ पे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। मिलती है नेक्स्ट।